नमस्कार, राम राम सभी भाइयों का गुप्ता डेयरी फार्म पे हार्दिक स्वागत है। ये शानदार साहिवाल नस्ल की गायें भाइयों आपके लिए लेके आए हैं। अपने फर्स्ट लैक्टेशन में बच्चा देगी। हम्प का साइज़, गल पे कंबल, ब्यूटी बहुत ही शानदार है। अभी 20 डेज़ ले लेगी बच्चा देने में। ऑर्डर काफ़ी अच्छा बना रही है। अपने फर्स्ट लैक्टेशन में 12 लीटर दूध आराम से निकालेगी। बहुत ही खूबसूरत हसीन गायें हैं, बिक्री के लिए अवेलेबल है। आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर इसकी प्राइस डिटेल्स, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी, ट्रांसपोर्ट के चार्जेस व अन्य सभी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।